सो गाइज, मुंबई में हो रही है घमासान रेन, एकदम भयानक वाली। और जो लोग बोलते हैं कि ईवी का परफॉर्मेंस कैसा रहेगा, तो मैं आपको ये पूरी ट्रिप दिखा रहा हूँ अनएडिटेड, पूरा आप देख लो। ये तकरीबन 35 किलोमीटर की राइड है फ्रॉम मुलुंड टू मीरा रोड, और आप समझ जाएंगे कि भैया ये गाड़ी बवाल है मतलब। सो टाटा नेक्सॉन ईवी इज़ एन ऑसम कार इन बैड क्लाइमेट्स। मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए भयानक ही बारिश हो रही है, और इस भयानक बारिश में भी गाड़ी का परफॉर्मेंस एक नंबर है, एक नंबर।